नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुनील और सुनील इलेक्ट्रिकल के अंदर आपका स्वागत है दोस्तों। दोस्तों आज जो ये वीडियो है वो कार स्टीरियो से जुड़ी हुई एक बहुत ही जो कॉमन सी प्रॉब्लम है उसके ऊपर बनाई गई है दोस्तों। तो वो समस्या ये है कि दोस्तों अगर कार के अंदर स्टीरियो लगा हुआ है हमारी और स्टीरियो बिल्कुल ओके है, स्पीकर भी हमारे ओके हैं, बिल्कुल तैयार हैं, ले और वोल्टेज सप्लाई भी है, स्टीरियो को प्रॉपर मिल रही है, लेकिन फिर भी जो साउंड है वो क्लियर नहीं आ रहा है दोस्तों। तो इस वीडियो के अंदर दोस्तों इसी समस्या के बारे में जानेंगे। वीडियो को पूरा वॉच करना है दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर करना और कमेंट भी करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों। इस चैनल पर दोस्तों हम इलेक्ट्रॉनिक्स और इलेक्ट्रिकल से जुड़ी हुई समस्याओं का समाधान करते हैं, उनकी रिपेयरिंग सिखाते हैं दोस्तों। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें दोस्तों और वीडियो को पूरा वॉच करना है। तो दोस्तों शुरू करते हैं ये वीडियो। तो जो दोस्तों ये अगर हमारा स्टीरियो ओके है और स्पीकर भी ओके है, वोल्टेज सप्लाई भी ओके चल रही है, कोई वायर किसी के अंदर कुछ दिक्कत नहीं है, तो दोस्तों हमारी जो ये समस्या है उसका एक ही कारण है दोस्तों कि ये जो कनेक्शन है ये हमारे उल्टे सीधे हो जाना। आगे वाले स्पीकर के अलग होते हैं, पीछे जो स्पीकर लगते हैं उनकी वायर्स अलग अलग होती है। अलग अलग स्पीकर के लिए अलग अलग जो कंपनी ने कोड कलर कोड दिया है उसी के हिसाब से हमें ये कनेक्शन करने होते हैं। अगर दोस्तों इसमें से एक भी वायर उल्टी सीधी लग गई तो हमारा साउंड है वो क्लियर नहीं आएगा दोस्तों। तो आज मैं दोस्तों आपको वो कनेक्शन करना सिखाऊंगा कि कैसे ये कनेक्शन करने हैं दोस्तों, और जिससे आपकी जो साउंड की समस्या है कार के अंदर तो वो ठीक हो जाए दोस्तों। ये समस्या है जो भी कार यूज़ करता है, कार के अंदर स्टीरियो यूज़ करता है, उनके साथ ये कभी ना कभी समस्या ज़रूर आई होगी। और इससे बहुत से लोग हैं इस समस्या से परेशान हैं कि बताते भी हैं कि हमारा बिल्कुल सही है, स्टीरियो भी नया है और स्पीकर भी बिल्कुल नए हैं, लेकिन फिर भी साउंड की क्वालिटी है वो सही नहीं है, सही ढंग से साउंड नहीं आ रहा है दोस्तों। तो बात करते हैं दोस्तों इन वायर्स की। ये वायर है, पहले तो दोस्तों इसके बारे में थोड़ा देख लेते हैं। ये यहाँ पर दोस्तों 10 एम्पियर का फ्यूज़ लगा हुआ है, ये सप्लाई इसके अंदर जाती है, तो इस सप्लाई के लिए यहाँ पर 10 एम्पियर का फ्यूज़ लगाया जाता है दोस्तों। तो उसके बाद में दोस्तों ये जो वायर हैं ये तो नेगेटिव वायर होगी और ये बैटरी के नेगेटिव माइनस से जुड़ेगी। और ये जो हैं दोस्तों ये दोनों येलो और जो रेड वायर है दोस्तों, इनका कार के अंदर तो स्विचिंग वाला जो स्विच के साथ कनेक्शन होता है, तो कार के अंदर तो अलग अलग जोड़ सकते हैं आप, रेड को रेड से जोड़ सकते हैं और येलो को येलो से जोड़ सकते हैं। लेकिन अगर दोस्तों ये स्टीरियो हमें सीधा बैटरी से कनेक्शन करना पड़े, बैटरी से जोड़ना पड़े, तो बैटरी के साथ जोड़ते समय इन दोनों को तारों को ऐसे मिला देना है, जोड़कर और इसे पॉजिटिव पर लगा देना है। बैटरी के प्लस पर ये लग जाएगा और बैटरी के नेगेटिव पर ब्लैक वायर है ये जुड़ जाएगी, तो इससे इसके अंदर सप्लाई है वो चालू हो जाएगी दोस्तों। तो ये जो स्पीकर वाली वायर है जिससे ज़्यादा समस्या इसी कनेक्शन से उल्टे सीधे होने की वजह से आती है दोस्तों। तो ये इसके अंदर ये स्पीकर लगते हैं दोस्तों, 4 स्पीकर लगते हैं और 4 स्पीकर के लिए टोटल इसके अंदर 8 वायर्स हैं दोस्तों। ये देख लीजिए, 2 ये एक स्पीकर की हैं, 2 ये एक स्पीकर की हैं, 2 ये एक स्पीकर की हैं और 2 ये एक स्पीकर की हैं दोस्तों। तो ये कैसे करने हैं कनेक्शन, तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि जो पहले फ्रंट साइड के अंदर कौन कौन सी जो लेफ़्ट और राइट जो डैशबोर्ड के इस पर स्पीकर लगे हुए होते हैं वहाँ पर कौन सी वायर कनेक्ट होगी। तो मैं पहले बात करता हूँ फ्रंट साइड के अंदर जो लेफ़्ट में स्पीकर लगा हुआ होता है उस पर कौन सी वायर कनेक्ट होगी, फ्रंट साइड के अंदर लेफ़्ट में। तो जो लेफ़्ट साइड में जो अपना ये वायर लगी हुई हैं वाइट कलर की, ये वाइट कलर की वायर है वो फ्रंट साइड के अंदर जो लेफ़्ट में स्पीकर लगता है उसकी वायर है दोस्तों। इन वायर्स के ऊपर दोस्तों एक
ब्लैक लाइन है जो सभी वायर्स के ऊपर है। 4 स्पीकरों के लिए जो वायर्स निकली हुई हैं 8 वायर्स, उनके अंदर 4 के अंदर है ये ब्लैक जो लाइन है ये स्पीकर का नेगेटिव होता है, ये नेगेटिव पॉइंट पर देनी होती है। और ये जो है इस पर कोई लाइन नहीं है दोस्तों, ये देख लीजिए। तो ये पॉजिटिव स्पीकर का जो वो पॉजिटिव होता है उस पर जाके इसको मिला देना है। तो ये फ्रंट साइड के लिए हो गई लेफ़्ट स्पीकर जो है उसका। अब फ्रंट साइड पर जो राइट में स्पीकर लगा हुआ होता है उसकी वायर जो होती हैं दोस्तों, ये ग्रे जो वायर हैं, ग्रे वायर हैं ये दोस्तों। ये फ्रंट साइड के अंदर जो राइट में लगा हुआ होता है स्पीकर उसके लिए हैं दोस्तों। तो ये इस पर कोई लाइन नहीं है दोस्तों, तो ये पॉजिटिव साइड हो गई, पॉजिटिव जो पॉइंट है स्पीकर का उस पर लगेगी। और ये जो जिस पर लाइन दी हुई है ये स्पीकर का नेगेटिव पॉइंट पर जाकर लगेगी दोस्तों। तो ये फ्रंट साइड के जो राइट में स्पीकर लगा होता है उसकी हो गई। तो ये दोनों फ्रंट साइड की दोनों वायर हैं वो क्लियर हो गई हैं। अब दोनों जो ग्रीन और पर्पल कलर की जो वायर बच गई हैं दोस्तों, अब ये कैसे कनेक्ट होगी तो इसी का भी मैं बता देता हूँ दोस्तों। तो अभी बैक साइड के दोनों ये दोनों हैं वो बैक साइड में लगेंगी दोस्तों। तो बैक साइड के अंदर लेफ्ट में कौन सी लगेगी, बैक साइड के अंदर लेफ्ट में सबसे पहले लगेगी ग्रीन दोस्तों। ग्रीन है ये, इस पर कोई लाइन नहीं है तो ये पॉजिटिव पॉइंट पर लग जाएगी स्पीकर के। और इस पर लाइन दी हुई है तो ये नेगेटिव पॉइंट हो गया दोस्तों स्पीकर का। तो ये नेगेटिव साइड हमें लगा देनी है दोस्तों। और ये हो गया बैक साइड के लेफ्ट साइड का स्पीकर की वायर। और अब बच गई हैं दोस्तों ये पर्पल कलर की वायर बच गई हैं दोस्तों। तो ये बैक साइड के अंदर राइट के अंदर जो स्पीकर लगा हुआ होता है, बैक साइड के अंदर राइट के अंदर जो स्पीकर लगा हुआ होता है उसके साथ इसको जोड़ देना है दोस्तों। ये रही पॉजिटिव, इस पर कोई लाइन नहीं है, ये पॉजिटिव वायर हो गई। और जिस पर लाइन लगी हुई है वो नेगेटिव वायर होगी दोस्तों। इस प्रकार दोस्तों हम कनेक्शन करेंगे तो कोई हमें समस्या नहीं आएगी, साउंड है वो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। साउंड से जुड़ी हुई कोई भी समस्या है तो वो नहीं आएगी अगर कनेक्शन के कारण हमारा ये फॉल्ट है। अगर स्टीरियो के अंदर या स्पीकर के अंदर कोई प्रॉब्लम है तो ये कनेक्शन करने से भी ये समस्या का समाधान नहीं होगा। फिर तो आपको या तो स्पीकर चेंज करने पड़ेंगे या फिर इस जो स्टीरियो है उसको रिपेयर करवाना पड़ेगा दोस्तों। लेकिन ज़्यादातर यही होता है कि इनके कनेक्शन है उल्टे सीधे हो जाने की वजह से ये है हमारा साउंड की समस्या बहुत ज़्यादा आती है। और ये समस्या है दोस्तों जो भी यूज़ करता है कार के अंदर स्टीरियो, उनके साथ में कभी ना कभी ज़रूर आई ही होगी दोस्तों, या कभी न कभी आएगी ही। तो इसका समस्या का समाधान पहले ही बता देता हूँ दोस्तों, इस प्रकार कनेक्शन कर लेना दोस्तों। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर कर देना दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और धन्यवाद।